नाजरीन, मैं डॉक्टर सैयद अब्दुल हकीम, सीनियर ईएनटी सर्जन, केयर हॉस्पिटल्स चादरघाट से आपसे मुखातिब हूँ। आज का मेरा दिया हुआ टॉपिक है कि स्नोरिंग, जो रात में सोते वक्त बहुत आवाज़ करते रहते, स्नोरिंग करते रहते, इसके बारे में मैं थोड़ा आप लोगों के तवज्जो लेना चाह रहा हूँ। स्नोरिंग आजकल डे बाय डे हर रोज़ बढ़ते चले जा रहा। इसके कई रीज़न्स है। लाइफस्टाइल चेंजेस, फिज़िकल एक्टिविटी कम हो जाना, और जो है सो पोल्यूशन इन द एयर, इसके वजह से एलर्जीज बढ़ जाके नाक में के जो टर्बिनेट्स जो रहते वो बल्कि हो जाने की वजह से नाक से सांस नहीं जाके मुंह से सांस लेते रहते। ये सब चीज़ें जो है सो लीड करते अपने को स्नोरिंग के लिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, जो हर इंसान ब्रीथिंग जो है सो नाक से लेना चाहिए। इसके क्या फ़ायदे? जब इंसान सांस नाक से लेगा तो उसमें एयर ह्यूमिडिफाई होगा, एयर प्यूरिफाई होगा, एयर स्टेरलाइज होगा, और जब लंग्स में जाएगा, अगर ये प्रोसेस बाईपास हो गया तो वो क्या होगा, वो मुंह खोल के सांस लेगा। मे बी ड्राई, डर्टी, पोल्यूटेड एयर मुंह से लेने की वजह से बार बार थ्रोट इन्फेक्शंस आना, ये होना, लंग इन्फेक्शंस आने के चांसेस आजकल अक्सर लोगों को सुन रहे कि लंग इन्फेक्शन क्यों हो रहा? क्यों बोले तो हमारा नाक में जो इम्पॉर्टेंट है वो काम नहीं हो रहा। नाक ऐसा है जो भगवान ने बनाया एयर कंडीशन ऑफ योर बॉडी। जैसा रूम में एयर कंडीशन रहता, ये नाक भी एयर कंडीशन है। क्यों बोले तो जो भी हवा आप ले रहे वो एयर कंडीशनिंग करके लंग्स को भेज रहा, वो प्रोसेस बाईपास हो जा रहा, तो आप गंदी हवा मुंह से ले रहे। इसके कई साइड इफ़ेक्ट्स है। स्नोरिंग आजकल इसके ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है। इसके कई साइड इफ़ेक्ट्स है। मेन इम्पॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट्स जो है सो, दिन भर पेशेंट जो रात में 7 से 8 घंटे जब परफेक्ट कंप्लीट नींद नहीं सो सकेगा तो वो दिन में परफॉर्म नहीं कर सकेगा। सो दिन भर वो ड्राउजी रहेंगे, डल रहेंगे, इरिटेबल रहेंगे। ये चीज़ें होंगे इनके ये डे टू डे लाइफ में। और बैठे बैठे सो जाएंगे ये लोग, बैठे बैठे ऐसे ही नैप ले लेते रहेंगे। ये चीज़ें हैं, इसको बोलते हैं कि हम इंग्लिश टर्मिनोलॉजी में बोलेंगे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया, इसका यह है कि ऑब्स्ट्रक्शन हो जाने की वजह से स्लीप, नींद, अपनिया कम हो जा रही, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया बोलते। इसको जो है सो पहले उतना सीरियस नहीं लेते थे, लेकिन आजकल इसके साइड इफ़ेक्ट्स, इसके कॉम्प्लिकेशंस, इसके चीज़ें देख के इसको आजकल ये डिपार्टमेंट बहुत काम कर रहा है इसको रेक्टिफाई करने के। इसके कई मेन रीज़न्स है। ये ऑब्स्ट्रक्टिव नोज ब्लॉक क्यों हो जा रहा? मोस्ट कॉमन रीज़न आजकल के लोगों में देखें तो नाक की हड्डी जैसा सीधा रहना चाहिए वो लोगों की सीधी नहीं रहती, वो नाक की हड्डी बेंड हो जाएगी। जस्ट लाइक ऐसा सीधा रहना चाहिए ऐसा बेंड हो जाएगी, तो क्या होगा, एयर जाना बंद हो जाएगा। दैट इज़ एक रीज़न है। उससे हट के और क्या होता, नाक के अंदर एयर फिल्टर्स जो रहते हैं उसको बोलते हैं हम अंग्रेजी में टर्बिनेट्स। वो टर्बिनेट्स काफ़ी बढ़ जाएंगे। क्यों बोले तो जब से पैदा हुए वो एवरी डे डस्ट को एक्सपोज होते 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 वो काफ़ी थिक हो गए, बल्कि हो जाके वो एयरवे को पासेज को ब्लॉक कर दे रहे। दैट इज़ कॉल्ड हाइपरट्रोफीड इंफीरियर टर्बिनेट्स काफ़ी मोटे हो गए। मोटे हो जाने से क्या हुआ, एयर पासेज चोक हो जा रहा है, एयर पासेज नहीं हो रहा। ये दूसरा रीज़न है। थर्ड रीज़न क्या है, एलर्जी के रहने की वजह से पूरा एडिमा आ जाके भी, छींका आने की वजह से, एलर्जी की वजह से भी नाक बंद हो जाती। फोर्थ रीज़न जो है सो पॉलिप्स। ये साइनस आजकल बोल रहे हैं ना, साइनस की वजह से पॉलिप्स आके भी ये पूरा नोज को ब्लॉक कर देते। ये नाक से रिलेटेड। अगर और एक फिफ्थ क्या है, आजकल लोगों के जंक फूड खाने के, इसमें ओवरवेट, नो फिजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से क्या होता, ये पूरे मसल्स वीक हो जाके
स्नोरिंग शुरू हो जाती, और जिसका गर्दन छोटी रहती उनका भी स्नोरिंग आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते। सो इनको हम कैसा ट्रीट करना, इसको कैसा एड्रेस करना, हम इनके बारे में तफसील से मैं फिर बताऊंगा।